हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। और जैसा कि अब आप देख पा रहे हैं टाटा कमिंस इंजन। और इसमें क्या दिक्कत है कि गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रहा है। गाड़ी सेल्फ ले रही है, स्टार्ट नहीं हो रहा। तो अभी देख पा रहे हो कि क्लस्टर मीटर पे चेक लाइट, स्टॉप लाइट, माल फंक्शन लाइट, सारी लाइट जो कि ईसीएम का जो रहता है, वायरस वगैरह का जो रहता है, वो कंटिन्यू ऑन है। वाटर फ्यूल फिल्टर लाइट, सब लाइट ऑन है। और यहाँ पे देख पा रहे हो कि यहाँ पे जो लाइट है यूरिया गैस का जो बताता है DVF लेवल, वो नीचे इसका शो नहीं कर रहा है, इसका लेवल 0 पे बता रहा है। और यहाँ पे लैपटॉप कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, बट लैपटॉप कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, कम्युनिकेशन एरर बता रहा है। तो गैस अब देखते हैं जो मेन फ्यूज रहता है ECM से रिलेटेड, जो कि तो उस फ्यूज के चेक करेंगे। जितने भी फ्यूज है यहाँ पे आप देख पा रहे EMS इग्निशन फ्यूज, इसको भी फ्यूज चेक करेंगे। और बगल में अब देख गया छोटा सा फ्यूज कवर है, उसमें भी फ्यूज चेक करेंगे। जो कि मेन फ्यूज रहता है सिस्टम का, फ्यूज जो रहता है जो भी कम्युनिकेट करता है ECM से रिलेटेड, जितने भी फ्यूज है उस फ्यूज को चेक करेंगे। तो फ्यूज हम चेक किए हैं तो प्रॉपर सही निकला। अब गाइस देखेंगे इसका जो बैटरी के पास रहता है फ्यूज, वहाँ पे फ्यूज चेक करते हैं। वहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे क्या दिक्कत है। तो गैस अभी आप देख पा रहे हो यहाँ पे इसका जो फ्यूज भी यहाँ पे एक छोटा सा दिया गया है, जो कि डायरेक्ट EMS इग्निशन EMS में जाता है, जो कि ECM में ही जाता है। और फ्यूज का आप देख पा रहे हो फ्यूज यहाँ पे सड़ गया है, इतना ज़्यादा जंग लगने के कारण। और यहाँ पे आप देख पा रहे हो फ्यूज जो है, आप देख पा रहे हो कितना यहाँ पे जंग लग गया है, थ्रस्ट हो गया है। तो इसका भी वजह से हो सकता है कि पावर सप्लाई नहीं मिल पा रहा है, उसकी वजह से स्टार्ट नहीं हो पा रहा है। क्रैंक हो रहा है बट गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो बस अब देखते हैं कि अगर हम डायरेक्ट कर दे देंगे तो दिक्कत होता है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि बगल में भी एक कंपनी एक्स्ट्रा देख रहता है, क्योंकि फ्यूज़ अगर ख़राब हो जाए तो ये फ्यूज़ वहाँ पे लगा दिया जाता है। अगर हम डायरेक्ट जोड़ देंगे तो किसी तरह नुकसान हो जाता है, क्योंकि जब भी वेल्डिंग वगैरह करते हैं तब जाके वो अगर डायरेक्ट जोड़ने में वेल्ड होगा तो इस समय क्या है ECM ख़राब होने का ज़्यादा चांस रहता है। और फ्यूज़ अगर रहेगा तो फ्यूज़ स्पार्क हो जाएगा, ECM बच जाएगा, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा चीज़ है। ECM जो है वो ज़्यादा हैवी रहता है, इसका ज़्यादा हैवी पावर मिलने पे भी स्पार्क या तो किसी तरह से AC वगैरह उड़ जाएगा, तभी ये प्रॉब्लम हो जाएगा। तो ये फ्यूज़ भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, हेल्प करने के लिए है। और यहाँ पे अभी देख पा रहे हो यहाँ पे एक्स्ट्रा फ्यूज़ को हम निकाल के उसके बाद देखते हैं इसको लगा के। देख पा रहे हो यहाँ पे फ्यूज़, इसमें 30 एम्पेयर के फ्यूज़ लगा हुआ भी है। और इसको आप क्या करते हैं, इसको हम अच्छी तरह से इसका ज्वाइन कर लेते हैं। और उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि इसका लाइट वगैरह सब कम्युनिकेशन जो एरर लिख रहा था लैपटॉप में वो कनेक्ट हो पा रहा है या नहीं, अब देखते हैं। तो अब हम कनेक्ट कर लेते हैं फ्यूज़ को पहले। तो गैस फ्यूज मैंने अभी लगा दिए हैं। उसके बाद अब देखते हैं यहाँ पे कम्युनिकेशन जो एरर लिख रहा था, अब देखते हैं इसको कनेक्ट करके कनेक्ट हो पा रहा ही नहीं है। और यहाँ पे अभी आप देख पा रहे हो कि क्लस्टर मीटर पे जो स्टॉप लाइट था वो लाइट बंद हो गया। और अब देखते हैं, अब कनेक्ट हो जाएगा, उसके बाद हम देखते हैं कि क्या कोड बन रहा था।
तो गैस लैपटॉप कनेक्ट होने पे यहाँ पे फॉल्ट कोड 1117 एक्टिव में भी है, 1242 इस तरह का कोड है। अब इसको कोड को क्लियर कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं। पूरा साफ कर दीजिए बॉस। कर दे रहे तीनों को तो ये सेट भी कर दे रहा हूँ। मॉडल जब गाड़ी निकला बंद कर दिया तो हमको बूस्टर यहाँ मिल जाएगा। तो एज यहाँ पे क्लियर, यहाँ पे क्लियर हो गया। बाकी ये भी एक्टिव में है 1117, ये इसी का कोड है पावर सप्लाई के। तो इसको हम क्या करते हैं, एक बार चाबी को 1-2 बार ऑन ऑफ करेंगे, उसके बाद फिर देखते हैं। और यहाँ पे गाड़ी भी स्टार्ट हो गई है, कोई दिक्कत नहीं है। इनएक्टिव हो गया, देख पा रहे हो। उसके बाद फिर क्लियर करते हैं। अब क्लियर हो जाना चाहिए क्योंकि इनएक्टिव में हो गया है। बैटरी थोड़ा डेड हुआ ना, ठंडा मौसम है ना। सेल्फ मारे थे हमने, सेल्फ मारे थे 2-3 मत मारे थे। मौसम पानी से ठंडा ठंडा। हाँ बत्ती में जब गाड़ी स्टार्ट होने लगती है ना, हम तो गाड़ी ऑटो नहीं करते, एक मत रोड लिया सब छोड़ देते हैं, कोई जरूरी नहीं। ये मारिए स्टार्ट, अब मारिए। चल गया लाइट ना। हाँ हाँ।